हेलो दोस्तों, चलो इस बॉक्स में क्या खुलता है। चलो इस बॉक्स को खोलते हैं। वाह, इसको तोड़ते, चलो तो ये टूट गया। वाह, इसमें क्या है? वाह, जेसीबी मशीन। वाह, कितना मस्त जेसीबी है। वाह, ओह नो, ये क्या? वाह, ये ऊपर हो गया। वाह, छोटा सा प्यारा सा। वाह, जेसीबी कितना मस्त है। वो ऐसे मुड़ता है। वाह, बहुत ही बढ़िया जेसीबी, ताकतवर। वाह, जेसीबी, हमारा जेसीबी। वाह, कितना मस्त जेसीबी, उसको यहाँ रखते हैं। चलो दूसरा बॉक्स खोलते हैं, क्या निकलता है। आओ बच्चों, उसमें क्या निकलेगा बताओ। तोड़ते हैं, अभी मालूम पड़ेगा। इसको तोड़ दिया अभी। आओ, क्या निकलता? खुल जा चिम चिम। आओ, क्या निकलता? क्या दिख रहा है? आओ, आओ, ट्रैक्टर। नो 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 नो, ट्रैक्टर नहीं है। क्या है? खोलते ही मालूम पड़ेगा। तो इसको खोलते हैं। वाह, ये ट्रैक्टर है। ट्रैक्टर, वाह, ग्रीन नीला ट्रैक्टर, लाइटें, टायर, ये हुक। वाह, बहुत बढ़िया ट्रैक्टर। उसमें क्या है? आओ, ट्रॉली, ये क्या है? ये क्या है? ओ, ऊपर की छत है। ट्रैक्टर की छत लगाओ, चलो ट्रैक्टर की छत लगाते हैं। वाह, ओ ये लग गई, छत लग गई। वाह, कितना मस्त ट्रैक्टर दिख रहा है। वाह, ये ट्रॉली, तो उसको पीछे लगाते हैं, पीछे लगती है। आओ आओ, ये यहाँ लगा दो। वाह, ओ निकल गया, निकल गया, छत निकल गई। तो वापस लगाते हैं। हाँ, ये लग गई, लग गई। ये लग गई। उस जेसीबी को ट्रैक्टर के अंदर रखते हैं। वाह, ट्रैक्टर पे आ गया, ट्रैक्टर पे आ गया,